लगातार खांसी, गले में जमी बलगम और सांस लेने में परेशानी आपको भी परेशान कर रही है? तो एम्ब्रॉक्स एसएफ सिरप हो सकता है एक बेहतर विकल्प। यह सिरप बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे खांसी में राहत मिलती है और छाती का भारीपन कम होता है। एम्ब्रॉक्स एसएफ शुगर फ्री है, इसलिए डायबिटीज के मरीजों के लिए भी ज्यादा सुरक्षित माना जाता है। लेकिन याद रखें, कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। ऐसी ही जरूरी मेडिकल जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को फॉलो करें।